रास्ते में केला दिखा। मोंटी चिल्लाया, पापा पापा, केला खाना है। सरदार जी, हूँ, हमारे पंजाब में तो बड्डे बड्डे केला मिलते हैं, ये तो केली है केली। थोड़ी दूर आगे जाने पर समोसा दिखा। मोंटी चिल्लाया, पापा पापा, समोसा खाना है। सरदार जी, हूँ, हमारे पंजाब में तो बड्डे बड्डे समोसा मिलते हैं, ये तो समोसी है समोसी। ऐसा करते करते वो मोंटी को लेकर वापस घर आ गए और उसे कुछ भी नहीं खिलाया। मोंटी का गुस्सा 7वें आसमान पर था। माँ ने पूछा, पापा के साथ घूमने में मजा आया मोंटी? मोंटी बोला, हाँ, हमारे पंजाब में तो बड्डे बड्डे पापा मिलते हैं, ये तो पापी है पापी।